राहुल भाई, एक सब्सक्राइबर का कमेंट आया, उनका बजट है 85,000। तो 85,000 में कौन सा बेस्ट पीसी आप सजेस्ट करोगे? इसके अंदर मैं जो यूज करने वाला हूँ i7 का 13 जनरेशन का प्रोसेसर है, B760 बॉम्बर वाई5 का मदरबोर्ड है MSI की तरफ से, 16 GB रैम 5600 मेगा जिसके या फिर XPG ब्रांड का, 1 TB Gen 4 का SSD है XPG की तरफ से 5000 MBPS या फिर क्रूशल की तरफ से, देन RTX 5060 का ग्राफिक कार्ड है 8 GB एडिशन, देन 750 वाट गोल्ड का पावर सप्लाई फुल्ली मॉड्यूलर 80 प्लस गोल्ड, देन गेमिंग केस विद 4 ARGB फैंस के साथ है, व्हाइट चाहिए व्हाइट, ब्लैक चाहिए ब्लैक। ये टोटल पीसी बिल 85,000 विद ऑल इंक्लूसिव GST के साथ आ जाएगा। इसके साथ एक 240 mm का लिक्विड कूलर मैं फ्री देने वाला हूँ दीपकूल की तरफ से, एक गेमिंग कीबोर्ड माउस फ्री है, एक माउस पैड, स्पीकर और एक हेडफोन फ्री है। ये टोटल पीसी बिल 85,000 विद ऑल इंक्लूसिव GST का मिल जाएगा।